भारत ने 2047 सुधी आत्मनिर्भर अने विकसित राष्ट्र बनावाना सपनाने साकार करीशु। गुलामीनी मानसिकता ने जड़मूळथी उखाड़ी फेंकीशु। देशना समृद्ध वारसा पर गर्व करीशु। भारतनी एकताने वधु मजबूत करीशु। अने देशना रक्षकोनु सन्मान करीशु। नागरिक तरीकेना कर्तव्यनु पालन करीशु। जय हिंद। भारत माता की। भारत माता की। वंदे अय्या।
પોલિથીન પ્લાસ્ટિકની બોટલ દુનિયા એમ લગાકર દો દિન હો ગયો શેકરાશી બોટલ એમ પોલિથીન છોડી આવે અરે તો અમે સહી સદીમાં પડી અરે આ પાટે પીતે હો તો કે ઉસે ભી ગંદગી નહીં હોતી સબ્જી ઓકે છિલકે તો બચ્ચે જીને આપ ખાના ખાતે હો ઓકે ગંદગી નહીં ફેલાતે વે છિલકે હો બચ્ચે કુદિન મે મિટ્ટી મે મિલ જાતે બાબા કા ધરતી કા ઓર અડવા બનાતે લેકિન તુમારે એ પ્લાસ્ટિક પોલિથીન સેકડો સાડો તો કેસે કરે રહેંગે और उस पर गाड़ो बंधे जाएंगे जिससे जंगल की धरती जहरीली होती जा रही है। अगर यही हर रात को कुछ समय जंगल में इंसान के रहने के लायक टिका ना जरूर भी लेकिन हमारे पोता और पॉलिथीन से धरती कैसे जहरीली हो सकती है। मुझे कुछ ऐसी धरती की गोद में अपने जन्म लिया उसी की उसी धरती को आपने पाला पोसा उसी धरती को आप जहरीला बनाए। पहले जिस तरह कीटनाशकों का उपयोग करके धरती को स्वस्थ बनाने वाले सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर दिया आर्थिक उपज के लालच में रासायनिक खाद पर मिट्टी को प्रदूषित कर दिया। पिताजी आपने बताया कि आपने उस बूढ़े के साथ क्या किया जो अपने बेटी को सौंप कर देती है। बेटा आप भी इस धरती को स्वस्थ बनाने में अपना योगदान दे सकते हैं। कैसे आपको घर से निकलने वाला कचरा भरे कूड़ा या गंदा गंदा पानी इस पर सही निस्तारण करके उसका पीछे निस्तारण नहीं किया वो पानी मिट्टी को सोचो जरा अगर धरती जो तुम्हें पड़े रहने को आधार देती है पीने को पानी खाने को अन्न और रहने को शक्ति देती है तब धरती को कब्जा देती है उस वहाँ के धन को तुम्हें जहरीला बना दी। सोचो वह बोल पाती तो क्या करती। मैं बोलती नहीं तो तुम मेरी नदियों को प्रदूषित कर देते हो। मैं बोलती नहीं तो तुम रासायनिक खादों से कीटनाशकों से मेरी मिट्टी को जहरीला कर देते हो और सोचते हो कि इसमें सिर्फ मेरा नुकसान होगा। मेरा दर्द तुम्हें महसूस नहीं होता। मेरी तकलीफें तुम्हें दिखाई नहीं देती क्योंकि मेरी आँख तुम्हें सुनाई नहीं देती। लेकिन याद रखो तुम्हारी इस धरती माँ की मिट्टी जहरीली हो जाएगी तो अन्ना जिसकी रोटी कल तुम अपने बच्चे को खिलाओगे तो अदाता उसका फल कौन भुगतेगा। मैं या तुम्हारी आंखों का तारा जिसके लिए तुम दिन रात दुआएं मांगते हो। नहीं मैं अपने ही बेटे को खाने को जहरीला बना रहा था। अपनी आने वाली पीढ़ी की जान का दुश्मन बन रहा था। काश मैं करा पाती काश मैं रो पाती। मैं भविष्य में ले जाकर तुम लोगों को दिखा पाती कि तुम मानवता के साथ कितना बड़ा खिलवाड़ कर रहे हो। अपने साथ साथ दूसरे जो को भी इस भूमि से सदा के लिए विलुप्त कर रहे हो। लेकिन याद रखो इस भूमि में सब कुछ मुमकिन है लेकिन अगर कुछ मुमकिन नहीं है तो वो है किसी की प्रजाति को लौटा पाना। हम क्षमा चाहते हैं माँ। तुम स्वयं माँ हो जननी हो। तुमने भी कभी नहीं सोचा कि एक माँ के बदन में जहर पहुँच गया तो उसे पोषण देने वाले बच्चे के शरीर में क्या वो नहीं जाएगा। तो आज से वचन दो इस धरती माँ को कि तुम हमने आने वाली संतान के हित के लिए कीटनाशकों का उपयोग कम से कम करो। हम वचन देते हैं कि हम कीटनाशकों का उपयोग सीमित करेंगे। रासायनिक और पॉलीथीन के रासायनिक और कीटनाशकों का अधिक